लो भैया फोन ठीक कर दो। क्या हो गया इससे? ये खराब हो रखा है। तो आराम से दे दो, ऐसे गिरा रहे क्यों? अरे तो भैया ठीक करो आप तो, बोलो कितने का करोगे? ये लो, ये लो। अरे सर जी आपके ये पास लो। कहानी खुद रखी है मोबाइल में। ये लो, ये लो और ये लो। हाँ तो फिर माला माल ही हो जाएंगे इतने फोनों को ठीक करके। कर दो इनको सबको ठीक। कब तक चाहिए आपको ये? आप कब तक दो दोगे? अभी दे देंगे घंटे भर में। चलो ठीक है, दे दो, कर दो ठीक तैयार। ओके डन।